ধর্ম মানুষকে কাছে টানে, দূর করে বিভেদ, কিন্তু ধর্মও যে বিভেদের কারণ হতে পারে, দাবিটা ভারতীয় আইনজীবী বিনীত জিন্দালের। আসসালামু আলাইকুম জি, ওয়েলকাম ব্যাক টু মাই চ্যানেল। হোপ আপ সব বিল্কুল ঠিকঠাক হোগে। ইয়াহ পে আপ লোগো নে দেখা হ্যায় কি ইন্ডিয়া কো জব ভি মৌকা মিলতা হ্যায় কোই সাজিশ করনে কা, জব ভি কোই এসা মৌকা খাস হোতা হ্যায় তব ভি এসি চিজে কি জাতি হ্যায় কি মুসলমানো কে খিলাফ জো উনকি নফরত হ্যায় ভো বাকায়দা জো হ্যায় সামনে নজর আতি হ্যায়। अब यहाँ पे जी मैं बात कर रही हूँ मोहम्मद रिजवान की। इंडिया के जी एक बंदे हैं, उन्होंने जी पाकिस्तान के खिलाड़ी मोहम्मद रिजवान के नमाज पढ़ने पे बकायदा एक शिकायत जो है दर्ज करवा दी है। अब ये सोच के आपको इंतहाई हैरत होगी कि किसी को किसी के नमाज पढ़ने से क्या फ़र्क पड़ना चाहिए। लेकिन यहाँ पे जो इंडिया के एक्सट्रीमिस्ट लोग हैं वो इस चीज़ को बहुत ज़्यादा नेगेटिव समझ रहे हैं और उनके अकॉर्डिंग के हमारी सरजमीन पे आके और ये नमाज़ें पढ़ रहे हैं यहाँ पे, जो चीज़ उनको बिल्कुल पसंद नहीं है, तो जिसके खिलाफ जो है बहुत सारे इंडिया के एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप्स जो हैं बातें कर रहे हैं। अब यहाँ पे अच्छी चीज़ ये है कि बांग्लादेश की जानिब से, बांग्लादेशियों की जानिब से बाकायदा मोहम्मद रिजवान के लिए आवाज़ उठाई गई है और मोहम्मद रिजवान को पूरी सपोर्ट जो है वो शो की गई है। आज की वीडियो इस हवाले से है। ये वीडियो आप लोगों ने अभी मेरे साथ देखनी आखिर तक। देखने से पहले अगर अभी तक आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल पर क्लिक कर दें, वीडियो को जी लास्ट में लाइक कर दिया करें। सो चलते हैं, देखते हैं वीडियो, लेट्स गो। মাঠে নামাজ পড়ায় পাকিস্তানি ক্রিকেটার মোহাম্মদ রিজওয়ানের শাস্তি দাবি করেছেন ভারতীয় আইনজীবী বিনীত জিন্দাল। আইসিসিকে দিয়েছেন লিখিত অভিযোগ, পরোক্ষভাবে তার কারণেই পাকিস্তানি উপস্থাপক জয়নাব আব্বাসকে ভারত ছাড়তে হয়েছে। ইসলাম ধর্মের প্রতি এমন প্রকাশ্য ভালোবাসার কারণে রিজওয়ানকে যেমন একদিকে সমালোচনা সইতে হচ্ছে, অন্যদিকে পাচ্ছেন প্রশংসা। ধর্ম মানুষকে কাছে টানে, দূর করে বিভেদ, কিন্তু ধর্মও যে বিভেদের কারণ হতে পারে, দাবিটা ভারতীয় আইনজীবী বিনীত জিন্দালের। তার যত অভিযোগ মোহাম্মদ রিজওয়ানকে ঘিরে, ইসলামকে হৃদয় ধারণের উদাহরণ কম নয় বাবর রিজওয়ানদের, কিন্তু সেই ইসলামের অনুষঙ্গ নামাজ পড়ে জিন্দালের রোষানলের শিকার রিজওয়ান। একবার নয়, একাধিক উদাহরণ টেনে লিখিত অভিযোগ দিয়েছেন আইসিসিকে, নিতে বলেছেন কঠোর ব্যবস্থা। শুরুটা বিশ্বকাপে পাকিস্তানের প্রথম ম্যাচে নেদারল্যান্ডসের বিপক্ষে ম্যাচ চলাকালীন মাঠে নামাজ পড়ার মাধ্যমে। পরের ম্যাচে শ্রীলঙ্কার বিপক্ষেও একই কাজ করেছেন রিজওয়ান। এর সাথে ওই ম্যাচের সেঞ্চুরি সামাজিক যোগাযোগ মাধ্যমে উৎসর্গ করেছেন ফিলিস্তিনের নিপীড়িত মুসলমানদের প্রতি। সেখানেও কারো কারো আপত্তি ছিল, অভিযোগ গিয়েছিল আইসিসি পর্যন্ত, কিন্তু খেলার মাঠের কোনো ঘটনা না হওয়ায় পক্ষে বিপক্ষে মত দেয়নি ক্রিকেটের নীতি নির্ধারক সংস্থা। কে এই জিন্দাল? ভারতীয় আইনজীবী, কিন্তু ধর্ম তার কাছে সবসময় স্পর্শকাতর বিষয়। এর আগেও পাকিস্তানি উপস্থাপক জয়নাব আব্বাসের পুরনো টুইটকে সামনে এনে সামাজিক যোগাযোগ মাধ্যমে হিন্দু বিরোধী ও ভারত বিদ্বেষী মন্তব্যের অভিযোগ তোলেন। চারপাশের চাপের মুখে ভারত ছাড়তে বাধ্য হন জয়নাব। রিজওয়ানের বিরুদ্ধে আইসিসিকে পাঠানো অভিযোগের অনুলিপি নিজেই সামাজিক যোগাযোগ মাধ্যমে প্রকাশ করেছেন জিন্দাল, যেখানে মাঠে রিজওয়ানের নামাজ পড়াকে ভারতীয় নাগরিকের কাছে ধর্মকে ইচ্ছাকৃতভাবে তুলে ধরার চেষ্টা মনে হয়েছে তার, যা তার চোখে খেলার চেতনা বিরোধীও। শুধু মাঠে নয়, মাঠ ছেড়ে ড্রেসিং রুমে ফেরার সময়ও দর্শকের আক্রোশের শিকার হতে হয়েছে রিজওয়ানকে। যদিও সামাজিক যোগাযোগ মাধ্যমে হিরো মোহাম্মদ রিজওয়ান, প্রশংসার জোয়ারে ভেসে চলেছেন পাকিস্তানি ব্যাটার। এবারের বিশ্বকাপে আফগানিস্তান দলকেও দেখা গেছে মাঠে নামাজ পড়তে, তবে সেটা অনুশীলনে। রেজওয়ানুজ্জামান, চ্যানেল 24। ওকে জি, ইয়ে রিপোর্ট আপ লোগোনে দেখি হ্যায়। ইয়াহ পে আপ লোগোনে দেখি হ্যায় কি মোহাম্মদ রিজওয়ান কি সিরফ আর সিরফ নামাজ পড়নে পে কিস তরহ इंडिया में जो वबाल है वो खड़ा हो गया है। एक बहुत बड़ा जो उन्होंने एक इसको इशू बना के रख दी है। अब यहाँ पे जब वर्ल्ड कप के मैचेस चल रहे हैं, इसमें कहा जा रहा है कि पाकिस्तान की जो क्रिकेट टीम है उसको प्रेशराइज करने के लिए, उसको मेंटली डिस्टर्ब करने के लिए, उसका मराल डाउन करने के लिए ये सब चीज़ें की जा रही हैं।
जो जिस टाइम पे पाकिस्तान और इंडिया का मैच चल रहा था, स्टेडियम में ऐसी ऐसी चीज़ें हुई कि लाइक ये देख के इंतहाई अफसोस होता है कि समटाइम्स ऐसे अच्छे लोग भी आपको सामने नज़र आते हैं, लेकिन समटाइम्स ऐसे नॉनसेंस किस्म के लोग आपको नज़र आते हैं और मीडिया पे वो जो है ऐसे वायरल हो जाते हैं कि पूरी कंट्री की जो परसेप्शन है, कोई इमेज जो है वो ख़राब हो जाती है। अब यहाँ पे यही लोग हैं जो इंडिया की जो इमेज है उसको टोटली डिस्ट्रॉय कर रहे हैं, वाइल मैच जो है इस तरह की हरकतें की जाती हैं कि नफ़रत दिखाई जाती है, मुसलमानों के ख़िलाफ़ जो है नफ़रत बाकायदा नज़र आती है। यहाँ पे पाकिस्तान के साथ तो है सो है, लेकिन यहाँ पे जिस तरीके से मुसलमानों के ख़िलाफ़ बात की जाती है वो इंतहाई अफसोसनाक है। और यहाँ कॉन्टीन्यूसली जो है पाकिस्तान की टीम के ख़िलाफ़ ऐसी चीज़ें की जा रही हैं ताकि वो मैच में जो है अच्छे से परफॉर्म ना कर सकें और उनकी जो मेंटल हेल्थ है उसको ख़राब किया जा सके। वेल, आप लोग क्या कहेंगे इस हवाले से? बांग्लादेश ने इस चीज़ में मोहम्मद रिजवान को फुली सपोर्ट किया है और मैं जो तहे दिल से बांग्लादेश का शुक्रिया अदा करूँगी और बहुत बहुत ज़्यादा आप लोगों की मोहब्बत का प्यार का शुक्रिया। आप लोग क्या कहेंगे? आप लोग जो भी कहना चाहते हैं लास्ट में बताएं कमेंट सेक्शन में। वीडियो को जो आप लोग लास्ट में लाइक किया करें, लाइक का बटन सामने उसे जल्दी से क्लिक कर दें, वीडियो को लास्ट में शेयर करें अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। आई विल सी यू गाइस, टेक केयर।